Bismillahir Rahmanir Rahim. Today on the 16th of October 2016, on an official hunting day which is a Sunday, I have smashed all records by the grace of God, by some good shooting, great migration. I've been able to shoot today with none other than Shaheen number 4 cartridge and my Beretta A400 Explore Extreme 130 personal bag. This by far I believe is the record of a single gun max score in a morning session. I am also very happy to let you know that today on the 16th of October I shot this male mallard drake. It was leading a pack of a flock of teal ducks. I left the teal ducks, chose this particular beautiful green head, and I got it on my first shot. What a pleasure it was. And there was so much else to follow. As you can see by the score over here, it says 130. A lot of people will think that I have just piled up a few ducks and I have made it look 130. But right now, I want to give a live demonstration, a proof that it is actually 130. So Mr. Farooq, please can you come here and you give me one duck. I will count it and I will place it here so that everything is brought on the record that here the duck king of Indus, Sardar Jamal Laghari, has done it. And I am thankful to my Almighty Allah for this great honor. And I am right now remembering my late father, Sardar Farooq Ahmad Khan Laghari Sahab, who was a great hunter and a very good shooter and bring a lot of good name to my country, Pakistan. Farooq, please give me one each. एक एक करके मुझे आप दें. एक एक करके बेटा दो. ये एक हो गई. ये number 2, number 3, number 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, इसका सिर उड़ गया था, करीब से मारी थी. 37, 38, 39, 40. अभी भी कोई शक है? 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55.
56, 57, 58, 59 मेरा प्यारा विजन, 60 एक और विजन, 61 मेरा फेवरेट, एक और प्यारा प्यारा विजन, 62, 63, 64, 65, 66 और मेरा सने पैदाइश 1966, ये 66 हो गए हैं। मैं आज 50 साल का हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। 67, 68, 69 और ये गेटवेल है, ये भी गेटवेल। 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, ए वाले डे में, पहले ए वाला डे, 99 और ये प्यारे विजन के साथ सेंचुरी मुकम्मल अल्हम्दुलिल्लाह। 100, 101 मेरी प्यारी प्रिंटेड, 101 हो चुके हैं। स्कोर 130 की तरफ बढ़ रहा है। 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 113 और ये मुझे जुएं भी चढ़ रही हैं रशियन डक्स की। 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125 माशाल्लाह माशाल्लाह। 126, 127, 128, 129 और जैसे पहले अर्ज किया था 130। शिकारियों की नॉर्मल आदत होती है मुबालगा आराई। हमेशा जैसे शिकारी गप मशहूर होती है, बात को खूब बढ़ा चढ़ा के तस्करा करते हैं, बयान करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा हक गोई और सच्चाई के ऊपर ईमान कामिल रहा है। और आज आपके सामने जो 130 का डिस्प्ले था वो पूरा 130 साबित किया है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सारी मैंने ख़ुद मारी हैं और आज सुबह के सेशन में मारी हैं। 16 अक्टूबर 2016। आप सबका बहुत शुक्रिया। हसद करने वाले मेहरबानी करके हिम्मत करो, मुकाबले में आओ। चाहे कोई डक कमांडर अपने आप को कहलाता है,
कोई डक फ़कीर मलंग है हम जैसा, अल्लाह ताला इज़्ज़त देता है, अल्लाह ताला का हम शुक्रिया अदा करते हैं। मैं खसूसी तौर पे यहाँ पे ग़ुलाम हुसैन साहब जो मेरे यहाँ के लोकल शिकारी हैं, उनके बेटे सादिक हुसैन, उसके साथ फ़ारूक है, नसरुल्लाह है, गबरू है, आज आया है हमारे साथ। इन्होंने बहुत मेहनत से जो मेरी डक विंग्ड बर्ड होती थी उसको जाके रिट्रीव करते थे, वापस उसको हासिल करने में कामयाब हुए हैं। अल्लाह ताला इन सब के ऊपर अपनी रहमत और अपनी शफ़क़त नाजिल मुस्तकिल करता रहे। साथ नजमुल हसन साहब, ये हमारे ऑफिशियल फ़ोटोग्राफ़र भी हैं, हमारी वीडियो बना रहे हैं, हमारे सिक्योरिटी के भी इंचार्ज हैं। साथ हमारे शाहनवाज़ खान बहुत जान फशान पुलिस के एक कांस्टेबल हैं, अल्लाह ताला इनको मज़ीद तरक्कियाँ दे। दिन रात एक करते हैं, रात की तारीकी में हम लोग आते हैं। यहाँ पे बाकायदा तौर पे आप देख रहे हैं वो पीछे लुकी बनी हुई है, डिकॉयज लेआउट है। मैं 8 डब्बे कारतूस के लेके आया था, सारे के सारे खर्च कर चुका हूँ। 11:15 बजे मेरा शिकार ख़त्म हो चुका था क्योंकि कारतूस ख़त्म हो चुके थे। अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी में अभी एक पेटी बाकी है, अभी जा रहा हूँ, थोड़ा बहुत नाश्ता करूँगा। सुबह से कुछ नहीं खाया, लेकिन ये जो मुझे अल्लाह ने खुशी अता फरमाई है, जो इतनी बड़ी रहमत हुई है, अल्लाह ताला आप